वीडियो क्लिप, साउंड इफेक्ट और स्टॉक इमेजेस। हर एक क्रिएटर इन चीजों को अपनी वीडियोस में यूज करता है कॉपीराइट फ्री। बट सारे क्रिएटर इसको फ्री में कहाँ से लाते हैं, फ्री में कहाँ से सारी चीजें लाते हैं? तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला। एक ही वेबसाइट है जहाँ पे आपको सारी चीज मिलेगी और मैं खुद ही इन चीजों को यूज करता हूँ वहीं से। यूट्यूब से रिलेटेड और भी ऐसे वीडियोस के लिए टेक्नो सूरज को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें अपने क्रोम में जाना है, वहाँ पे आपको सर्च करना है पिक्सावे। भाई पिक्सावे बहुत ही मान्यता प्राप्त है, बहुत से क्रिएटर इसका यूज करते हैं। ठीक है, मैं खुद यूज करता हूँ सजेस्टली। यहाँ पे देख सकते हैं पिक्सावे में, आप कोने पे क्लिक करना। भाई जो भी चीज चाहिए, इल्यूशन, वीडियोस, बैकग्राउंड म्यूजिक, साउंड इफेक्ट, जो भी चीज चाहिए A to Z चीजें, सारी चीज यहीं पे मिल जाती है।